नशीली कप सिरप सिंडिकेट मामले में हर रोज नए नए खुलासे हो रहे हैं। कप सिरप सिंडिकेट की जांच कर रहे प्रवर्तन निदेशालय ईडी को मुख्य आरोपियों में शामिल शुभम जायसवाल के करीबी परिजन की फर्म से 2 करोड़ रुपए की रकम अयोध्या की कंस्ट्रक्शन कंपनी को ट्रांसफर करने के सुराग मिले हैं। अधिकारियों को शक है कि इस रकम से लैंड क्रूजर गाड़ी खरीदकर पूर्वांचल के माफिया रिश्तेदार को बतौर गिफ्ट दिया गया। इस अहम खुलासे के बाद ईडी वाराणसी की फर्म और अयोध्या की कंपनी के बीच मनी ट्रेल के सुराग तलाश रही है। सूत्रों की माने तो जौनपुर में टोयोटा कंपनी से मिली जानकारी के बाद अयोध्या की कंपनी के बारे में गहन रूप से पड़ताल करने पर कई संदिग्ध लेन देन सामने आए हैं। कंपनी संचालक द्वारा जिस खाते से रकम गाड़ी खरीदने के लिए ट्रांसफर की गई, उसमें पूर्व में ज्यादा लेन देन नहीं पाया गया है। महज 3 साल पहले बनी कंपनी को इतनी बड़ी रकम देने और बाद में उससे गाड़ी खरीदने के प्रमाण मिलने से माफिया भी जांच के दायरे में आ गया है। ईडी के अधिकारी ये पता लगाने का प्रयास भी कर रहे हैं कि कंपनी के शुभम के करीबी परिजन की फर्म से किस तरह के कारोबारी रिश्ते थे, जिसकी वजह से उसे ये रकम मिली। फिलहाल ईडी की जांच का दायरा जिस दिशा में आगे बढ़ रहा है, उससे साफ है कि नशीले कप सिरप की तस्करी का सिंडिकेट चलाने वालों को माफिया का संरक्षण मिला था। 1777 सीरीज की गाड़ियां भी जांच के दायरे में हैं। दूसरी ओर 9777 और 1111 सीरीज वाले नंबरों की लग्जरी गाड़ियों के साथ 1777 सीरीज की गाड़ियां भी जांच एजेंसी के निशाने पर हैं। इस सीरीज वाले नंबर की लग्जरी गाड़ियों का इस्तेमाल माफिया के रिश्तेदार द्वारा किया जा रहा है, जो कंपनी संचालक का भाई है और विधानसभा का चुनाव लड़ने की तैयारी में जुटा है। ईडी दोनों भाइयों का पूरा बैकग्राउंड खंगाल रही है। अब तक की जांच में सामने आया है कि कुछ साल पहले तक दोनों मोटरसाइकिल से चलते थे। अचानक उनके पास अकूत दौलत आ गई। इनमें से एक भाई बिजली विभाग में ठेकेदारी करता है। उसके द्वारा बीते 1 साल में की गई तमाम विदेश यात्राएं भी जांच के दायरे में हैं। वीडियो डेस्क अमरउजाला.com। अगर आप ये वीडियो YouTube पर देख रहे हैं तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर बेल आइकन दबाएं और Facebook पर देख रहे हैं तो हमारे पेज को लाइक करें।